अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो बाज़ लोग क्या कहते हैं कि जी जब हम हेडलाइट को जो है वो डिपर मारते हैं लाइक दिस वन, तो आप देख सकते हैं अभी मैं डिपर मारूंगा। तो लोग कहते हैं कि भाई जब भी हम डिपर को चलाते हैं तो इसमें कोई आवाज़ आती है, कड़क कड़क कड़क, कोई ऐसी करके आवाज़। तो मैं आपको बताता चलूँ कि वो आवाज़ होती है आपकी रिलेज़ की, जब रिलेज़ एक्टिवेट होती हैं। आप क्या करते हैं, जब आप डिपर मारते हैं तो इसकी डेफिनेटली रिलेज़ मूव आउट होती हैं, काम करती हैं। तो उस दौरान जो है रिले अपना एक साउंड देती है, स्पेसिफिक नॉइज़ होता है। तो मैं कोशिश करता हूँ, अगर तो आप इस रिकॉर्ड होता है कैमरे में तो इस मूवी में तो आप भी सुनिएगा। अदरवाइज बताने का, वीडियो बनाने का मकसद ये था कि वो रिले की आवाज़ होती है। दैट वाज नॉट एनी इशू, ऑलराइट। ये जो नॉइज़ आता है थोड़ा बहुत, ये लाइक जब हम डिपर मारते हैं हेडलाइट्स का, तो वो होती है रिलेज की नॉइज़ होती है, वो कोई इशू नहीं होता है, ऑलराइट।